नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर नयनपाल एंड मेरे वीडियो में आपका सभी का स्वागत है। आज मैं जिस टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहा हूं उसे हम एज़मा कहते हैं, जो कि ब्रीदिंग प्रॉब्लम भी जाना जाता है। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए एंड एज़मा के बारे में और जानकारी के लिए वीडियो के एंड तक बने रहिए। आज मैं एज़मा का जो होम्योपैथिक मेडिसिन है मैं आपको बताऊँगा एंड इससे कैसे छुटकारा पाया जाए वो भी बताऊँगा। हाँ, व्हाट इज़ एज़मा? एज़मा क्या होता है? हमारा जो लंग होता है, लंग के अंदर वो रेस्पिरेटरी ट्रैक जो सांस नाली कहते हैं, उसके अंदर से एयरवेज पास होता है, अंदर बाहर होता है। जैसे कि ऑक्सीजन O2 जिसे हम कहते हैं वो अंदर जाती है एंड कार्बन डाइऑक्साइड बाहर आती है। तो ये तो सभी को पता है। वो जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है, अगर कोई एज़मा पेशेंट का रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फ्लामेशन हो जाता है, इसकी वजह से वो एयरवेज थोड़ी दिक्कत होती है पास होने में। जैसे कि वो एयरवेज बहुत धीरे से पास होगा, वो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर इन्फ्लामेशन की वजह से एयरवेज पास होने में बहुत दिक्कत सा महसूस होगा, वहाँ पे इन्फ्लामेशन हो जाएगा। दिस एयरवेज हाईली सेंसिटिव हो जाएगा, इसलिए ही वो पास होने में दिक्कत होगा। इसका एक कारण हो सकता है एलर्जिक टेंडेंसी। किसी का अगर एलर्जिक टेंडेंसी हो तो ये एज़मा बहुत बढ़ सकती है। एलर्जी की वजह से उसका शरीर में बहुत खुजली होगा, उसको सांस लेने में दिक्कत होगा, उसको शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ जिसे हम कहते हैं, बहुत सांस लेने में दिक्कत, अंदर बहुत साउंड होगा, रैटलिंग साउंड जिसे हम कहते हैं, ये जैसा मैंने दिखाया आपको। एंड इससे कैसे छुटकारा पाया जाए, ये तो बताया कि एज़मा क्या चीज़ है। ये जेनेटिक भी हो सकता है एंड एनवायरमेंटल पॉल्यूशन, एलर्जी, ये सब की वजह से भी एज़मा हो सकती है। तो इसे छुटकारा कैसे पाया जाए, तो मैं आपको कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन बताती हूँ जो कि एज़मा में बहुत अच्छा रिजल्ट मिलता है। एंड मेरे चेम्बर पे भी मैंने खुद प्रैक्टिस करके 4-5 साल से प्रैक्टिस कर रहा हूँ, तो 4-5 साल से बहुत अच्छी रिजल्ट मिल रही है एज़मा के पेशेंट को देने में ये मेडिसिन। चलिए बताते हैं आपको। पहले ही मैं आपको एक कॉम्बिनेशन बताती हूँ जो कि एज़मा में बहुत अच्छा है, जो है ग्रिंडेलिया मदर, एंड उसके बाद आता है पोथोस मदर, एंड उसके बाद आता है ब्लाटा ओरिएंटा मदर। तो तीनों को आपको लेना कैसे है, आप तीनों मेडिसिन को तो एक साथ, जैसे कि तीनों मेडिसिन को अलग तो ले नहीं सकते, आपको तीनों मेडिसिन को आधे कप पानी लेना है। वार्म वाटर हो तो अच्छा होगा, गर्म पानी थोड़ा सा, 1/4 कप ऑफ वाटर लेने के बाद उसमें 10 ड्रॉप करके तीनों को मिला देना है। तो तीनों को मिलाने के बाद क्या होगा, 30 ड्रॉप हो गया, 30 ड्रॉप्स। तो आपको वो वार्म वाटर के साथ ले लेना है, सुबह एक बार, शाम को एक बार, दो बार लेना है। एंड उसके बाद आता है और एक मेडिसिन आर्सेनिक एल्बम। क्रोनिक एज़मा हो तो आपको आर्सेनिक एल्बम 200 लेना चाहिए। एंड बहुत ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो रहा है, बहुत शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ, आपको सांस लेने में तकलीफ हो रहा है, तो आपको आर्सेनिक एल्बम 30 लीजिए। 30 को लेना कैसे है, वो दो बूंद करके दिन में 4 बार ले सकते हो, कि बहुत ब्रीदिंग प्रॉब्लम हो 2 ड्रॉप करके 1 घंटा बाद ले सकते हो, तो अच्छी रिजल्ट मिलेगी। तो और एक आर्सेनिक का मैं बताती हूँ जो कि मिडनाइट पे, दिन में अच्छा है, तो मिडनाइट आधी रात पे आपका ब्रीदिंग प्रॉब्लम बढ़ गया है, बहुत सांस लेने में दिक्कत हो रही है, तो वो आर्सेनिक का पेशेंट है, ठीक है। उसके बाद मैं एक मेडिसिन बताऊंगा जो कि मैं खुद चेम्बर पे यूज़ करता हूँ, वो है जस्टिसिया मदर। बहुत खांसी हो रही है, वो जो आपका कॉफ है वो उठ नहीं रहा है, यूलोइस हो गया है, तो आप उसको जस्टिसिया मदर दे सकते हो। उसके साथ और एक मेडिसिन है जो कि आपको सर्दी जो है वो अंदर बहुत जाम हो गई है, बहुत टाइटनेस हो रही है आपको,
लंग पे, सांस लेने में बहुत दिक्कत है तो आपको हिपरसल्फ 6 लेना चाहिए। और एक मेडिसिन है एंटीमटाट 6 जो कि बहुत अच्छा मेडिसिन है। कुछ कुछ क्षेत्र में क्या पाया जाता है कि एजमेटिक टेंडेंसी है, वो उसका कॉप अंदर जम गया है एंड रैटलिंग साउंड, जो कि बहुत साउंड आ रहा है अंदर से, तो आप उसको एंटीमटाट 6 भी दे सकते हो, बहुत अच्छा मेडिसिन है। तो उसके बाद आता है एस्पिडोस्पर्मा मदर। एस्पिडोस्पर्मा मदर, इसको आपको सांस लेने में तो दिक्कत होगा ही, एंड ये हाई ब्लड प्रेशर पे भी बहुत अच्छी रिजल्ट मिलती है एस्पिडोस्पर्मा मदर। एंड उसके बाद अगर कोई चिल्ड्रन का ब्रीदिंग प्रॉब्लम है, उसको कॉफ है, खांसी है, एंड खांसी के साथ साथ वोमिटिंग टेंडेंसी है, उसको आप इपिकल दे सकते हो, इपिकल 630 दे सकते हो। एंड उसके बाद आता है कुछ कुछ पीपल में पाया जाता है कोई स्मोकर्स होता है, बहुत सिगरेट बीड़ी ये जैसा पीता है, खाता है, तो आप उसको लुबेलिया इन्फ्लाटा देना चाहिए उसको। तो ये सब आपको बताया। और एक मेडिसिन है जो कि बायो कॉम्बिनेशन पे आता है, 2 नंबर टैबलेट। 2 नंबर टैबलेट भी मैं चेम्बर पे यूज़ करता हूँ। उसको आप 4 टैबलेट दिन में 4 बार दे सकते हो विथ वार्म वाटर। तो ये सब मेडिसिन आपको बता दिया कि एस्मा में बहुत अच्छा काम आता है। और एक मेडिसिन है जो कि स्पॉन्जिया टोस्टा, जो कि आप 30 या 200 पोटेंसी पे ले सकते हो। ड्राई कॉप, बहुत ड्राई हो गया है कॉप, हैकिंग साउंड आ रहा है, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथ है, आपका जो नोज़ है ब्लॉकेज हो रहा है, तो आप स्पॉन्जिया बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। इसके साथ आप नाक्स भूमिका भी ले सकते हो, जिसका गैस्ट्रिक टेंडेंसी है, ब्रीदिंग प्रॉब्लम के साथ गैस्ट्रिक टेंडेंसी भी हो सकता है। स्टूल नॉट क्लियर डेली, आपका जो स्टूल है डेली क्लियर नहीं होता है, तो आप नाक्स भूमिका 30 ले सकते हो या मदर भी ले सकते हो। तो ये था मेरा आज का वीडियो। तो लास्ट में मैं ये कहना चाहूँगा सभी को कि ये जो मेरा ग्रुप है, इससे हम होम्योपैथी को सभी के अंदर देना चाहते हैं। एंड होम्योपैथी क्या चीज़ है, होम्योपैथी में सभी का ट्रीटमेंट है, ये मैं सबको समझाने के लिए ग्रुप क्रिएट किया है। एंड इस वीडियो में जो जो मेडिसिन मैंने बोला है, प्लीज़ डू नॉट टेक एनी मेडिसिन विदाउट डॉक्टर प्रिस्क्रिप्शन और डॉक्टर एडवाइस। ये सिर्फ मेरे ग्रुप से मैं जानकारी देना चाहता हूँ। सो अगले वीडियो में मिलते हैं। नमस्ते।